50 एचपी कैटेगरी आरसी चाहेगी, पर इहदा जिहड़ा टॉर्क आ दूजिया कंपनियां दे 65 हॉर्स पावर ट्रैक्टर तो तुसी कमाल मनोगे, 65 हॉर्स पावर ट्रैक्टर तो भी ज़्यादा इहदा टॉर्क आ। तुहानू दिखा दी इहदा 275 न्यूटन मीटर टॉर्क आ। 55 हॉर्स पावर दा काम तो की भाव करदे आपां, 55 तो भाव है कि 13 दे टिलर, ਹਾਂਜੀ 8-9 ਫੁੱਟ ਦਾ ਰੋਟਾਵੇਟਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, 8-8, 9-9, 10-10 ਦੀ ਹੈਰੋ ਤੱਕ ਖਿੱਚਣ ਦੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਪੈਸਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਟੂ ਵੀਲ ਜੀ, ਇਹ ਟੂ ਵੀਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਆ, ਫੋਰ ਵੀਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਸ਼ਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗਾ। ਆਪਾਂ ਟੂ ਵੀਲ ਜੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹਨੇ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਹੀ ਚਲਾਊਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਟੂ ਵੀਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 10-10 ਦੀ ਹੈਰੋ ਖਿੱਚਣ ਤੱਕ ਦੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵਰ ਹੈਗੀ ਆ। 9-9 ਦੀ ਆਪਾਂ 8-8, 9-9 ਦੀ ਰეკਮੈਂਡ ਕਰਦੇ ਆ। ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਵੀ ਸੱਜਣੋ, ਇਸ ਵਕਤ ਖੜੇ ਆਪਾਂ ਪੀਏਯੂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸੋਨਾਲੀਕਾ ਦੇ ਸਟਾਲ ਤੇ, ਤੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸੋਨਾਲੀਕਾ ਦੇ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਆ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ। ਦਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਬਾਰੇ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਟਰੈਕਟਰ ਹੁਣ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਸ ਟਰੈਕਟਰ ਵੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ। ਸਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਸਾਰੇ ਹੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਆਪਣੇ ਭਾਅ ਜੀ ਦੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ, ਗਲੋਬ ਟਰੈਕਟਰ ਚੈਨਲ 'ਤੇ, ਗਲੋਬ ਟਰੈਕਟਰ ਚੈਨਲ 'ਤੇ। ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਵੇਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ 3 ਸਿਲੰਡਰ ਇੰਜਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ 3 ਸਿਲੰਡਰ ਇੰਜਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਕਾਫੀ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਪਣਾ 3 ਸਿਲੰਡਰ ਟਰੈਕਟਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, 235 ਨਿਊਟਨ ਮੀਟਰ ਟਾਰਕ ਦੇ ਨਾਲ, ਹਾਂਜੀ, 12+3 ਗੇਅਰ ਬਾਕਸ, ਠੀਕ ਹੈ, 16 ਦੇ ਟਾਇਰ, IPTO ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਡਬਲ ਕਲੱਚ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਕਲੱਚ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ IPTO ਲੀਵਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਔਰ ਫਰੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਟ ਵੀ ਨਾਲ ਆਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਰੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਟ ਵੀ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਆਏਗਾ, 16 ਦੇ ਟਾਇਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, 3 ਸਿਲੰਡਰ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ, RC ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ 50 HP ਕੈਟੇਗਰੀ, 50 HP ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪਾਸ ਹੋਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, 55 HP ਕੈਟੇਗਰੀ ਇਹਦੇ ਤੇ ਤਾਂ ਇਹ 55 DI ਆ ਕਿ ਇਹ 55 ਹੌਸ ਪਾਵਰ ਟਰੈਕਟਰ ਦਾ ਕੰਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਦੇਵੇਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਗਾ ਕਿ ਆਪਣਾ RC ਤੇ 50 ਆ ਤੇ ਇਹ 50 ਦਾ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ, ਨਹੀਂ, ਇਹ 55 ਹੌਸ ਪਾਵਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ। 55 ਹੌਸ ਪਾਵਰ ਦਾ ਕੰਮ ਤੋਂ ਕੀ ਭਾਵ ਕਰਦੇ ਆਪਾਂ, 55 ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ 13 ਦੇ ਟਿਲਰ, ਹਾਂਜੀ, 8-9 ਫੁੱਟ ਦਾ ਰੋਟਾਵੇਟਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, 8-8, 9-9, 10-10 ਦੀ ਹੈਰੋ ਤੱਕ ਖਿੱਚਣ ਦੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਪੈਸਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਇਹ ਟੂ ਵੀਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਆ, ਫੋਰ ਵੀਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਸ਼ਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗਾ। ਆਪਾਂ ਟੂ ਵੀਲ ਜੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹਨੇ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਹੀ ਚਲਾਊਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਟੂ ਵੀਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 10-10 ਦੀ ਹੈਰੋ ਖਿੱਚਣ ਤੱਕ ਦੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵਰ ਹੈਗੀ ਆ। 9-9 ਦੀ ਆਪਾਂ 8-8, 9-9 ਦੀ ਰეკਮੈਂਡ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਮਲਟੀ ਸਪੀਡ ਗੇਅਰ ਬਾਕਸ ਆ, 12+3, ਹਾਂਜੀ, ਅੱਗੇ ਦੀ 12 ਸਪੀਡ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਹਾਈ ਗੇਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਮੀਡੀਅਮ ਗੇਅਰ ਦੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ 2-2, 3-3 ਗੇਅਰ ਸਪੀਡ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਹੈਰੋ ਕਲਟੀਵੇਟਰ ਚਲਾਉਣਾ ਤਾਂ ਮੀਡੀਅਮ ਤੀਜਾ, ਹਾਈ ਪਹਿਲਾ, ਔਰ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਜੇ ਘੱਟ ਸੋਇਲ ਜਿਹੜੀ ਆ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਘੱਟ ਲੋਡ ਲੈਣ ਵਾਲੀ ਆ, ਛੋਟਾ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਆਪਾਂ ਹਾਈ ਦੂਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਚਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਮੀਡੀਅਮ ਚੌਥੇ ਤੱਕ ਵੀ ਚਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕਰਦੇ ਮੀਡੀਅਮ ਤੀਜਾ ਅਤੇ ਹਾਈ ਪਹਿਲਾ। ਇਹ 13 ਦੇ ਟਿਲਰ, 8-9 ਫੁੱਟ ਤੱਕ ਦਾ ਰੋਟਾਵੇਟਰ ਔਰ 9-9 ਦੀ ਹੈਰੋ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਖਿੱਚੇਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਇਸ ਕਰਕੇ DI 55 ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਆ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਉਹਨਾਂ ਕਸਟਮਰ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ 3 ਸਿਲੰਡਰ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਆ, ਵੀ ਕਟਾਈ ਨੇੜਿਓਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਔਰ 16 ਦੇ ਟਾਇਰ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਚਲਾਏ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਗਾ 3 ਸਿਲੰਡਰ ਆ ਤਾਂ ਛੋਟਾ ਹੋਊਗਾ, ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਗਾ, 3 ਸਿਲੰਡਰ ਇਹ ਉਹੀ ਇੰਜਨ ਆ, 4712 CC ਵਾਲਾ, ਜਿਹਦੇ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਸਿਲੰਡਰ ਕੱਟ ਕਰਕੇ 3532 CC ਇੰਜਨ ਆ ਇਹਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਸਾਡੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਖਾਸੀਅਤ ਇਹ ਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਟਰੈਕਟਰ ਜਿਹੜੇ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਦੇਸੀ ਭਾਸ਼ਾ 'ਚ ਕਹਿ ਦੀ ਵੀ ਝੋਟੇ ਟਰੈਕਟਰ ਹੈ, ਝੋਟੇ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੁੰਦੀ ਵੀ ਉਹਦਾ ਇੰਜਨ ਸਭ ਤੋਂ ਤਗੜਾ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਦੇ ਇੰਜਨ ਸਭ ਤੋਂ ਤਗੜੇ 4 ਸਿਲੰਡਰ ਤਾਂ ਹੈਗੇ ਹੈਗੇ ਸੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਇੰਜਨ, ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡਾ 3 ਸਿਲੰਡਰ 'ਚ ਵੀ 3532 CC ਦਾ ਵੱਡਾ ਇੰਜਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ, 235 ਨਿਊਟਨ ਮੀਟਰ ਟਾਰਕ ਦੇ ਨਾਲ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਨਟ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹਦਾ ਇੰਜਨ 3 ਸਿਲੰਡਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਦਿਸਦਾ। ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੋਨਟ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਐਰੋਡਾਇਨਾਮਿਕ ਸ਼ੇਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਇਨ ਯੂਰੋਪ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੂਲਿੰਗ ਆ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੱਡੀ ਜਾਲੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਵੀ ਟਰੈਕਟਰ ਗਰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਸਟ੍ਰੋ ਰੀਪਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕੰਬਾਈਨ ਹਾਰਵੈਸਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਟਰੈਕਟਰ ਚੜਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਬੋਨਟ ਲਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਵੈਸੇ ਹੀ ਗਰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਟਰੈਕਟਰ, ਬੋਨਟ ਦੇ ਨਾਲ ਐਵੇਂ ਦਾ ਐਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਦਿਓ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਗੇ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਇੰਜਨ, ਹਾਂਜੀ, ਇੰਜਨ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੀ ਆ ਵੀ ਝੋਟਾ ਇੰਜਨ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਵੱਡਾ ਇੰਜਨ ਆ, 3532 CC ਦਾ, 235 ਨਿਊਟਨ ਮੀਟਰ ਟਾਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਜਨ ਆ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੇ ਗੇਅਰ ਤਗੜਾ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ
गेयर की स्पीड अपनी मैच नहीं करूगी तो अपना ट्रैक्टर का इंजन कुछ नहीं कर सकता। बिल्कुल जे तुरूगा ही नहीं, काम ही नहीं करूगा तो फिर इंजन का फायदा ये गेयर मल्टी स्पीड गेयर 12+3 हाई लो मीडियम के नाल और हाई लो मीडियम का लीवर तुम एक दिखा दो। कुछ ट्रैक्टर के हाई लो मीडियम की जी लॉन की शिफ्टिंग का पैटर्न आना वधिया नहीं आता, कस्टमर ना सही तरीके अडैप्टेबिलिटी नहीं गी, पर अपने का हाई लो मीडियम का जो शिफ्टिंग मैकेनिजम है वह कस्टमर की अडैप्टेबिलिटी के नाल बहुत वधिया आसान तरीके लगेगा और कोई भी किसी तरीके की टुट भज नहीं आएगी। और हर एक स्पीड के बहुत सारिया अपन स्पीड मिलती हर एप्लीकेशन लिए। तीजी गल करिए सब तो जरूरी होंगी हाइड्रोलिक, अगर आप हाइड्रोलिक की गल करते हैं तो 5G हाइड्रोलिक के नाल है। मैं पहला भी एक बार दस चुकिया अपनी एक वीडियो दे विच कि जे छोटी HP कैटेगरी जिथे 35 HP के ट्रैक्टर वेखते हैं उत्थे आप 35 HP कैटेगरी भी अपनी 5G हाइड्रोलिक दिती हुई है। किन्ने एक स्टैप होणगे जी इहदे? स्टैप भाजी असी गिण गिण के देख ले, हाँ जी, पर इन्ने बरीक स्टैप ने इनू आप सीधा सीधा इंज ही कह सकते कि लाइव हाइड्रोलिक है। स्टैप गिनने इन्ने छोटे स्टैप ने, स्टैप गिनने ही बड़े मुश्किल है, पर फिर भी असं 140+ स्टैप इनू कहने। ठीक है, दूसरिया कंपनियां के 40, 50, 60, 70 स्टैप तक बस हो जाती है, पर ये 140+ स्टैप तो बहुत आराम जो कोई दो स्टैप भी टपाई जाए तो ही मिल जाते हैं। बिल्कुल। तीजी गल आप कही हाइड्रोलिक दे स्टैप बहुत ने, 5G हाइड्रोलिक है, सेंसिंग बहुत वधिया है, क्योंकि अपने सारे इंप्लीमेंट तो आप हैरो तो सारे नहीं चलाते, कई कस्टमर प्लाओ भी चलाते हैं, कई ने आलू बीजने वाली मशीन भी चलानी है, पोटैटो प्लांटर अपना है ना जी, कई ने ए चलन वास्ते जो TPL के माउंटेड जी सब तो ज्यादा अपनी एप्लीकेशन चलती टिलर कल्टीवेटर। कल्टीवेटर अगर सेंसिंग नहीं गई तो ट्रैक्टर सीधा ही 1-2 लीटर डीजल का फर्क पा देता है। यदि सेंसिंग बहुत वधिया टिलर वास्ते बहुत वधिया ट्रैक्टर चलेगा। बिल्कुल हाँ जी। और ये दोनों तरफ आप एडजस्टेबल लोअर लिंक जी एडजस्टेबल लिंक दी हुई ने, ठीक है, थले भी आपशन दिए हुए हैं कि यदि लिफ्टिंग कपैसिटी होर बढ़ सकती है, अगर आप होल चेंज कर लेंगे तो होर भी लिफ्टिंग कपैसिटी बढ़ जाएगी। और 3 सिलेंडर के अपने को 2200 kg की लिफ्टिंग कपैसिटी आ, जो SHP कैटेगरी के किसी को नहीं हैगी, इंजन नहीं हैगा, लिफ्ट नहीं हैगी, जे गेयर पाया भी किसी ने 12+3 का तो पैटर्न इन्ना वधिया नहीं हैगा जिन्ने स्पीड अपन मल्टीपल ए मिल जाती है। बिल्कुल। तो सजनों इस तो बाद ना एक ट्रैक्टर होर दिखा लगा वा 60 HP कैटागरी के जिमें कि CRD ट्रैक्टर सारे आते हैं 55 तो लैके 75 HP की रेंज तक के सारे ट्रैक्टर CRD सोनालिका के उपलब्ध आ, पर इस ट्रैक्टर बारे भी थोड़ा आप तो जानकारी दें सारे इस ट्रैक्टर बारे भी थोड़ा जहाँ दस। हाँ जी, जिमें कि भाजी ने दस ही दिता है कि अपने को 55 HP तो लैके 75 HP तक रेडी टू सेल CRD के 5 मॉडल अवेलेबल ने। हाँ जी, सारे कस्टमर बहुत वधिया हंगारा भर रहे हैं क्योंकि अपने CRD ट्रैक्टर की पावर तो टॉर्क बहुत ही वधिया दूजे कंपटीशन से नालों, हाँ जी, इस करके बहुत अच्छा हंगारा मिल रहा है। पर कुछ पुरानी सोच के कस्टमर भी अपने होंगे आ जोड़े कहें कि सानू बिना CRD तो भी 60 पावर का ट्रैक्टर तुम दो। हाँ जी, ये ट्रैक्टर अपने को हैगा है जोड़ा 60 कैटेगरी का कम करेगा। यदा पोल्यूशन नॉर्म्स में ध्यान च रखते हुए जिमें पहला छोटे इंजन चाहता सी 60, पर आप इंजन व्डा करके टॉर्क प्लस इनू बना ना दिता है, ना यदा 60 ही आ, 50 HP कैटेगरी RC चाहेगी, पर यदा जोड़ा टॉर्क आ दूजिया कंपनिया के 65 हॉर्स पावर ट्रैक्टर तो तुम कमाल मनोगे, 65 हॉर्स पावर ट्रैक्टर तो भी ज़्यादा यदा टॉर्क आ, तुम दिखा दी 275 Nm टॉर्क आ। अच्छा जी, 275 Nm टॉर्क जोड़ा है वो नाल देखो आप छोटी जी चीज़ ना हूँ चेंज करने की लड़ आ, कस्टमरस में भी अपने किसान भरावान को समझ की लड़ आ कि पहला असी सिर्फ गल करते हॉर्स पावर की। हाँ जी, हूँ जिमें नॉर्म्स चेंज होए आ ना तो नॉर्म्स के हिसाब से अपने ट्रैक्टर अपडेट करने पै रहे हैं। हूँ यदि गल आप करिए खिचाई की, खिचाई मतलब टॉर्क जी आप कहने कि मरोड़ के रख दिता है, जो आप तूड़ी वाली मशीन पाने भी चौक हो जाए तो जो टॉर्क तगड़ा हो क्लच जो मेरे वर्गा सीधा जहाँ ना दे तो फिर वह मरोड़ के रख दिता, जी खिचाई आ 275 Nm टॉर्क यदि खिचाई हैगी आ, जिदे विच अपने ये भी उही इंप्लीमेंट 13 ते 15 टाइम के टिलर तक ये इंप्लीमेंट खिंचन कैपेबल हैगा है। ठीक है, 10-10 दवियां ये तो मतलब समझो भी भजाई फिरूगा। ठीक है जी, तो जेडे 60 दे पहला तुसी इंप्लीमेंट लाते 13 ते 15 के टिलर 8 या 9 फुट रोटावेटर 10 फुट तक का भी और हैरो 10-10 की जी आप पहला लाते 60 हॉर्स पावर के हैरो तुसी खिंचोगे पहला वाले नालों भी ज़्यादा जोर लाऊगा, RC 50 आ
पोल्यूशन नॉर्म्स की वजह तो वह नहीं जाना, यदि खिचाई से जाना, जी खिचाई यदि 65 हाउस पावर तक की आदा जो 275 न्यूटन मीटर टॉर्क आ दूजिया कंपनिया के सी आर डी नालों 65 हाउस पावर नालों भी ज़्यादा टॉर्क ये दिता हो। बाकी दड़िया वधिया वधिया अपने को फंक्शन है वो उही ने 16-9 के टायर पहला वाला बनया तनिया उ ट्रैक्टर आ आई पी टी ओ 12+3 5G हाइड्रोलिक सारिया खूबिया तुम उ मिलनिया ने। और अपना ये ट्रैक्टर जेडे कुछ कस्टमर पुरानी सोच के हिसाब न असी उन्होंने खराब नहीं कह रहे पर कई नॉन सी आर डी एस वधिया लगता उस वास्ते साडे कोले उन्हां वास्ते तोहफा हजे असी नाल रख्या होया है अवेलेबल हैगा है। नज़दीकी डीलरशिप ते जाके तुसी इहनू खरीद सकते हो। ठीक है जी, ठीक है सर, धन्यवाद बहुत। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जी विदावा प्रशासन पत्रा के विचार सिर्फ व्यक्तिगत उपभोक्ता के हैं और सारे बाजार के सुझाव नहीं दर्शाते हैं। अनुभव खास उपभोक्ता निजी होंगे और जरूरी तौर पर इस उत्पाद के सारे उपभोक्ताओं के प्रतिनिधि नहीं होंगे। असं उन्होंने उत्पाद उपभोक्ताओं की प्रशासन पत्रों को कवर करने के लिए कंपनी को मुआवजा लेने लिए कंपनी का जुड़े हुए हैं। जिन्होंने उपभोक्ताओं की प्रशासन पत्र कवर किए गए उन्होंने कंपनी का सारे कोई मुआवजा नहीं मिलता।